सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल नंबर 1 को और दबा दीजिए घंटी को, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले पता चल जाए आप लोगों को, ताकि सबसे पहले देखें हमारे वीडियो को। और टेक्निकल से जुड़ी सारी वीडियो मिल जाएगी आप लोगों को हमारे इस चैनल पर।